સુનીતા કેજરીવાલ ચૂંટણી પ્રચાર ગુજરાતના પ્રવાસે બોટાદ અને ડેડિયાપાડામાં ભવ્ય રોડ શો સાથે પ્રચંડ પ્રચાર સુનિતા કેજરીવાલ નો બોટાદ અને ડેડીયાપાડામાં ભવ્ય રોડ શો સાથે પ્રચંડ પ્રચાર સુનીતા કેજરીવાલે જનતાને અપીલ કરી કે જેલનો જવાબ વોટથી આપો જરીવાલે લોકસભાની ચૂંટણીમાં પ્રચારની કબાળ સંભાળી સુનિતા કેજરીવાલે ભાવનગરના ઉમેદવાર ઉમેશ મકાણા અને ભરૂચના ઉમેદવાર ચૈતર વસાવા માટે પ્રચાર કર્યો શરૂ દિલ્હીના મુખ્યમંત્રી અરવિંદ કેજરીવાલ જબરજસ્તીથી જબરજસ્તી કેસમાં હસાવીને જેલમાં ધકેલી દેવામાં આવ્યા છે દેશના લોકો ખૂબ જ સમજદાર છે માટે કેજરીવાલજી વિરુદ્ધ ષડયંત્રનો જવાબ વોટથી આપશે અરવિંદ કેજરીવાલજી એક જ એક જ સાવત છે કેજરીવાલજીને કોઈ ઝુકાવી શકતું નથી દેશની તાનાશાહી તરફ જઈ રહ્યો છે ત્યારે આ દેશને બચાવી લો અને લોકતંત્રને બચાવી લો અરવિંદ કેજરીવાલજીએ દિલ્હીમાં ફ્રી વીજળી આપી સરકારી સ્કૂલો અને શ્રેષ્ઠ હોસ્પિટલો બનાવી લોકોને મફતમાં ઉત્તમ શિક્ષણ અને વર્લ્ડ આરોગ્ય વ્યવસ્થા આપવાનું શરૂ કર્યું હજુ સુધી કોઈ કોર્ટે અરવિંદ કેજરીવાલને દોષી સાબિત કર્યા નથી તેમ છતાં કેજરીવાલજીને જેલમાં રાખવામાં આવ્યા છે ઝાડુ પર બટન દબાવીને ઉમેશ મકવાના ને તમારા સાંસદ બનાવો અને ઝાડુ પર બટન દબાવીને ચૈતરભાઈ વસાવાને તમે તમારા સાંસદ બનાવો પ્રધાનમંત્રીજીએ પોતાના દસ વર્ષના કામોમાં એક પણ કામ જણાવીને વોટ માંગ્યા નથી ભાજપ ગુજરાતમાં ખૂબ જ ઓવર કોન્ફિડન્સ છે પરંતુ ગુજરાતની જનતા ભાજપના ઓવર કોન્ફિડન્સ તોડશે

आगे मैडम जी को आगे मैं हमारी मैडम जी को केजरीवाल मैडम जी को मैं अनुरोध करूंगा कि आगे दो शब्द कहेजरी सभी को मिला नमस्कार दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी को उन्हें पिछले चालीस दिनों से जेल में जबरदस्ती डाला हुआ है चेतन भाई और उनकी पत्नी को भी जेल में डाल दिया था किसी भी कोर्ट ने उन्हें दोषी नहीं कहा जेल में डाला रखा है कभी हम कह रहे हैं कि जांच चल रही है अगर जांच दस साल चलेगी तो क्या दस साल जेल में रखेंगे उसको कोई हरत साबित करती थी अभी क्या हो रहा है अभी ये नया सिस्टम उसमें जब तक जांच चल रही है जब तक मुकदमा चल रहा है जेल में रखेंगे ये तो तानाशाही हुई ना सरासर गुंडागर्दी मचा रखी है इन लोगों में केजरीवाल जी निहार बहुत पढ़े लिखे मामला और सच्चे देश भक्त हैं। उन्होंने आईआईटी से वो इंजीनियर बने हैं आईआईटी जानते हैं ना इंजीनियर और उन्होंने उसके बाद इनकम टैक्स कमिश्नर की नौकरी उनको मिल गई अच्छे अच्छे लोगों को ये नौकरी नहीं मिलती जेल में डाल देते हैं 2011 में आंदोलन हुआ आप सब जानते होंगे इतना बड़ा आंदोलन हुआ था दिल्ली में दो बार दो बार लंबे लंबे आंसर की केजरीवाल जी ने तेरह तेरह चौदह चौदह दिन कुछ नहीं खाया उनको शुगर की बीमारी है इंसुलिन लेते हैं डॉक्टर से मना किया कि आप मत करो आंसर नहीं मानी जान अपनी दाम पर लगा दी उन्होंने ऐसे है केजरीवाल जी और इनको भी जेल में डाल देते हैं अभी तीन बार अभी ये जेल में अभी भी इनको जब डाला तो इनकी इंसुलिन बंद कर दी तीन सौ से ऊपर उनकी शुगर पहुंच गई अब ऐसे तो उनकी किडनी लीवर सब खराब हो जाएगी जो शुगर जिनको पता है शुगर कैसे क्या बीमारी है उसमें अगर ज्यादा शुगर हो जाती है तो और खराब हुई शुरू हो जाते हैं बड़ी मुश्किल से कोर्ट में जाकर उनकी सुबह चालू करवाई तीन बार तीन बार दिल्ली के लोगों ने उनको अपना मुख्यमंत्री बनाया है आप लोगों ने भी पहली बार नहीं गुजरात में पांच आज चिढ़ाई दे दिए आप पार्टी को यही यही सब ही सब लोगों को खटकता है कि आप लोग लोग दिल्ली के लो, को इतना प्यार करते हैं? बताइए अब केजरीवाल जी का यही कसूर है ना कि उन्होंने दिल्ली में बिजली बिल कर दी पहले लोग खूब पावरफल करते थे अब 24 घंटे बिजली मांग मोहल्ल बना दी जहाँ पर अच्छा इलाज होता है फ्री होता है यही सब अभी अभी को हर महीना हजार हजार रुपया मिलेगा यही सब यही सब को गुजरात में करना है लेकिन उन्होंने अरविंद जी को जेल में ला दिया जिससे उनके आवाज़ आप लोगों तक नहीं पहुंचा बहुत पहुंचा है उनकी तानाशाही चरम सीमा पर आ गई है लेकिन लेकिन हमारे शेर है शेर ये देश आना चाहिए और जाना है इसको बचा लो आपको अपने वोट की ताकत को समझना होगा आप सभी को सात मई को जरूर जरूर वोट करने जाना है आप लोग जाएंगे